फ्रेंड्स, अगर आपके गाड़ी में हंटिंग की और मिसफायर की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आप ये प्लग्स चेक कर लें। तो प्लग्स की प्रॉब्लम आती रहती है और देखिए आप इसका प्लग से गैप कितने कम है। सो अगर आप एवरेज देखना चाहते हैं तो मोस्टली इन कारों में एवरेज आता है जो कि 25-30 चलते हैं सीएनजी में, बट पेट्रोल कार में ये एवरेज की 20 की रहती है। बाकी अगर आप मिसिंग प्रॉब्लम हो रही है तो आपकी कार में ये आपका सेंसर, इसको क्लीन करवाएं। ये बहुत हमारे एक्चुएटर सेंसर होता है जो कि बहुत किफ़ायती होता है ये।